कि एक वक्त था जब तुझसे बेइंतहा प्यार करता था, एक वक्त था जब तुझसे बेइंतहा प्यार करता था। अब तो तू खुद मोहब्बत बन चली आए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता, अब तो तू खुद मोहब्बत बन चली आए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तेरी परवाह करता था, अरे एक वक्त था जब तेरी परवाह करता था। अब तो तू मेरे खातिर फना भी हो जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता, अब तो तू मेरे खातिर फना भी हो जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। अब इस पे गौर फरमाइएगा, एक वक्त था जब तुझे हजारों मैसेज लिखा करता था, सोशल मीडिया का जमाना है उसी पर है कि एक वक्त था जब तुझे हजारों मैसेज लिखा करता था और कोई काम न था मेरा, और कोई काम न था मेरा, बस दिन भर तेरा लास्ट सीन देखा करता था, बस दिन भर तेरा लास्ट सीन देखा करता था। अब सुन ले कि अब तो अरसा बीत गया है विजिट किए हुए तेरी प्रोफाइल को, अरे अब तो अरसा बीत गया है विजिट किए हुए तेरी प्रोफाइल को। जा जा तू 24 घंटे ऑनलाइन रह जाए मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता था, एक वक्त था जब तुझसे बिछड़ जाने का डर लगा रहता था, एक वक्त था जब तुझसे बिछड़ जाने का डर लगा रहता था और तू कहीं छोड़ न दे, तू कहीं छोड़ न दे, इस ख्याल भर से मैं सहमा सा रहता था। लेकिन अब सुन ले कि इतना जलील हुआ हूं तेरे इश्क में, इतना जलील हुआ हूं तेरी इन रोज रोज की छोड़ने छाड़ने की बातों से कि अब तू एक क्या 100 मर्तबा छोड़ जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता था, एक वक्त था जब तुझ बिन एक पल न रह सकता था, एक वक्त था जब तुझ बिन एक पल न रह सकता था। बेचैन गुमशुदा सा अकेलेपन से डरता था, बेचैन गुमशुदा सा अकेलेपन से डरता था। लेकिन अब सुन ले कि अब तो इतना वक्त बिता चुका हूं इस अकेलेपन में, अरे अब तो इतना वक्त बिता चुका हूं इस अकेलेपन में कि सुन ले कि अब तो ताउम्र तन्हा रहना पड़ जाए तो फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता था, एक वक्त था जब तुझे कोई छू लेता तो मेरा खून खौल उठता था। आप भी मेरी तरह अगर पॉजिटिव रहे हैं तो रिलेट कर पाएंगे। एक वक्त था जब तुझे कोई छू लेता तो मेरा खून खौल उठता था और इसलिए कई दफा मैं इन हवाओं से बैर पाला करता था, इसलिए कई दफा मैं इन हवाओं से बैर पाला करता था। अरे अपने हुस्न के सिवा कुछ नहीं है तेरे पास अगर, अंग्रेजी में कहावत है, इफ द ब्यूटी इज ऑल यू हैव देन द अगली इज ऑल यू आर। अगर आपके पास सिर्फ और सिर्फ ऊपर की खूबसूरती और भीतर आपके अंदर कुछ भी नहीं है तो आप भद्दे ही हो। तो अपने हुस्न के सिवा कुछ नहीं है तेरे पास अगर, अपने हुस्न के सिवा कुछ नहीं है तेरे पास अगर, तो जा जा तू किसी के साथ हम बिस्तर भी हो जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता था, अरे अपने हुस्न के सिवा कुछ नहीं है तेरे पास अगर, अपने हुस्न के सिवा कुछ नहीं है तेरे पास अगर, तो जा जा तो किसी के साथ हम बिस्तर भी हो जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। इतना गुरूर किया तूने अपने इस मिट्टी के जिस्म पर, अरे इतना गुरूर किया तूने अपने इस मिट्टी के जिस्म पर, जा ये तेरा जिस्म किसी और का हो जाए मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता था, एक वक्त था जब तेरे लिए खुदा से मन्नतें मांगता था, एक वक्त था जब तेरे लिए खुदा से मन्नतें मांगता था। मुझे खुद तो कुछ चाहिए न था, सिर्फ तेरे लिए अपने खुदा को आजमाता था। अरे मुझे खुद तो कुछ चाहिए न था, सिर्फ तेरे लिए अपने उस खुदा को आजमाता था। लेकिन अब सुन ले कि अब तो न झुकता हूं न पूछता हूं न मानता हूं किसी को, अरे अब तो न झुकता हूं न पूछता हूं न मानता हूं किसी को। अब तो भले तू खुद खुदा बन चली आए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब शेर लिखा करता था तेरे लिए और सुनाता था महफिलों में, एक वक्त था जब शेर लिखा करता था तेरे लिए और सुनाता था महफिलों में। अरे अब तो अरसे बाद लिखी है अधूरी सी कविता तुझ पे लिखी है इसलिए अधूरी बोल रहा हूँ। अरे अब तो अरसे बाद लिखी है अधूरी सी कविता तुझ पे, और सुन ले कि अब आगे से कभी कुछ ना भी लिखा जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता था, अब आगे से कभी कुछ ना भी लिखा जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। बताना तुझे मिल जाए मुझ जैसा कोई और अगर, अरे बताना तुझे मिल जाए मुझ जैसा कोई और अगर, जा जा तू अब औरों को आजमा ले मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता था, अब मैं थोड़ा सा इमोशनल हो गया एक्चुअली। एक वक्त था जब तुझे हजारों की भीड़ में पहचान लिया करता था, ये पंक्तियां मेरे लिए बहुत ज्यादा खास है इसलिए गौर फरमाइएगा। एक वक्त था जब तुझे हजारों की भीड़ में पहचान लिया करता था, हिजाब में होती अगर तो आंखों से पहचान किया करता था, हिजाब में होती अगर तो आंखों से पहचान किया करता था। अरे अब तो निगाहों से ओझल किया है मैंने तुझे कुछ इस कदर, अरे अब तो निगाहों से ओझल किया है मैंने तुझे कुछ इस कदर कि इस भीड़ में बैठी तू मुझे कहीं सुन भी रही है तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता था। खैर फिर भी करता हूँ शुक्रिया तेरा कि तुझे खोने से मैंने बहुत कुछ पा लिया है,
खैर फिर भी करता हूँ शुक्रिया तेरा कि तुझे खोने से मैंने बहुत कुछ पा लिया है। नज़में गज़लें शायरियाँ सब मिल गई हैं मुझे, नज़में गज़लें शायरियाँ सब मिल गई हैं मुझे, और इन्होंने तो जैसे गले से लगा लिया है। अब तो मुझे सुनने वाले भी हैं, चाहने वाले भी हैं, दाद देने वाले भी हैं। अब तो लास्ट में परफॉर्म करूँ तब भी सुनने वाले हैं। अब तो मुझे सुनने वाले भी हैं, चाहने वाले भी हैं, दाद देने वाले भी हैं। लेकिन सुन ले कि अब तो इतना बेखौफ हो गया हूँ कि ये सब भी छोड़ जाएं तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता था, अब तो ये सब भी छोड़ जाएं तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। अरे खुद ही मैं मस्त हो गया है तेरा ये जय इतना, अरे खुद ही मैं मस्त हो गया है तेरा ये जय इतना, कि अब कोई सुनने आए या ना आए फर्क नहीं पड़ता, अब फर्क नहीं पड़ता। खैर चाहता तो नहीं था कि तुझे यूं बेनकाब करूं सबके सामने, खैर चाहता तो नहीं था कि तुझे यूं बेनकाब करूं सबके सामने, लेकिन सुन ले कि एक बेवफा मेरी कलम से बेइज्जत हो जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता था, एक बेवफा मेरी कलम से बेइज्जत हो जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। अब आखिर की पंक्तियां हैं, इन पे जोरदार तालियां चाहूंगा। एक वक्त था, एक बेवफा मेरी कलम से बेइज्जत हो जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। याद कर वो वक्त, याद कर वो वक्त जब एक लफ्ज नहीं सुन पाता था मैं तेरे खिलाफ, याद कर वो वक्त जब एक लफ्ज नहीं सुन पाता था मेरे खिलाफ। और अब देख देख यहाँ आके तेरी तौहीन पे तालियां बज रही है तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता था, फर्क नहीं पड़ता। कि एक वक्त था जब तुझसे बेइंतहा प्यार करता था, एक वक्त था जब तुझसे बेइंतहा प्यार करता था। अब तो तू खुद मोहब्बत बन चली आए मुझे फर्क नहीं पड़ता, अब तो तू खुद मोहब्बत बन चली आए मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तेरी परवाह करता था, अरे एक वक्त था जब तेरी परवाह करता था। अब तो तू मेरे खातिर फना भी हो जाए तो, अब तो तू मेरे खातिर फना भी हो जाए तो फर्क नहीं पड़ता। अब क्या है कि सोशल मीडिया का जमाना है और सोशल मीडिया की रिलेवेंस आजकल के प्यार मोहब्बत में बहुत ज्यादा है, तो उसे आज की जो 21वीं सदी की जो शेरो शायरी है उसमें दर्ज करना बेहद जरूरी है। कि एक वक्त था, एक वक्त था तेरी आईडी के न जाने कितने चक्कर लगाता था। दिस कॉल्ड स्टॉकिंग। एक्चुअली होता ऐसा है कि ब्रेकअप के बाद वो कुछ भी पोस्ट डालती है तो हमें ऐसा लगता है कि हमारे ऊपर है। इवन ये होता है कि दूर दूर तक जिसका कोई रिश्ता नहीं होता हम मतलब निकाल लेते, इवन वो कुत्ते की भी फोटो लगाती है तो लगता है हमारे ऊपर है यार। अच्छा कुत्ते की फोटो में तो जरूर लगता है। एक वक्त था जब तेरी आईडी के न जाने कितने चक्कर लगाता था, तेरी हर पोस्ट के हर स्टेटस के मायने निकाला करता था। एक वक्त था जब तेरी आईडी के न जाने कितने चक्कर लगाता था, तेरी हर पोस्ट के हर स्टेटस के मायने निकाला करता था। लेकिन अब सुन ले, अब सुन ले कि जो मुसलसल खेला है तूने ब्लॉक और अनब्लॉक का खेल मेरे साथ, मुसलसल मतलब कंटिन्यूअसली। अब सुन ले कि जो मुसलसल खेला है तूने ब्लॉक और अनब्लॉक का खेल मेरे साथ। जा मेरी आईडी ताजिंदगी तेरी ब्लॉक लिस्ट में रख ले मुझे फर्क नहीं पड़ता। जा मेरी आईडी ताजिंदगी तेरी ब्लॉक लिस्ट में रख ले मुझे फर्क नहीं पड़ता। याद कर वो वक्त जब तेरी डीपी देखकर ही मेरी धड़कनें तेज हो जाया करती। अरे वाह। याद कर वो वक्त जब महज तेरी डीपी देखकर ही मेरी धड़कनें तेज हो जाया करती थी। और अब तू किसी रह गुजर पे बिल्कुल करीब से गुजर जाए तो फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे करीब करता था, एक वक्त था, एक वक्त था जब तुझे तकलीफ में देखकर मेरी आंखें भर आया करती थी। एक वक्त था जब तुझे तकलीफ में देखकर मेरी आंखें भर आया करती थी। तुझे जो कहीं खरोंच भी आ जाए तो मेरी सांस अटक जाया करती थी। तुझे जो कहीं खरोंच भी आ जाए तो मेरी सांस अटक जाया करती थी। लेकिन अब सुन ले कि अब तो बेफिक्री का सुरूर है मुझ पे कुछ ऐसा। अब इस आशिक का जो सुरूर है बेफिक्री का, वो देखिए आपकी क्या इंतहा है उसकी, कि अब सुन ले कि अब बेफिक्री का सुरूर है मुझ पे कुछ ऐसा कि कमबख्त तेरी सांसें भी थम जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता, कि अब तो कमबख्त तेरी सांसें भी थम जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। हाँ तेरा कहना भी वाजिब है कि इसे इश्क नहीं कहते। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि इसे इश्क नहीं कहते। हाँ तेरा कहना भी वाजिब है कि इसे इश्क नहीं कहते। जो ये कविता सुनकर एक बेवफा को मेरी मोहब्बत पे शक हो जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तेरे तौर इश्क की मिसालें दिया करता था। तौर इश्क मतलब प्यार करने का तरीका। एक वक्त था जब तेरे तौर इश्क की मिसालें दिया करता था। प्यार मोहब्बत के मायनों में बस रस्में वादे लिखा करता था। ये वो स्टेज है प्यार की जहां पर प्यार का मतलब कमिटमेंट नजर आता है और बाद में पता चलता है कि करता भी है। एक वक्त था जब तेरे तौर इश्क की मिसालें दिया करता था। प्यार मोहब्बत के मायनों में बस कस्में वादे लिखा करता था। अरे क्या कमाल हश्र किया है तूने वफादारान उल्फत का। वफादारान उल्फत मतलब प्यार की जो वफा में बिलीव करते हैं उस पर,
कि क्या कमाल हश्र किया है तूने वफादारान उल्फत का, कि अब ये सारा का सारा शहर बेवफा हो जाए मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे कि अब ये पूरा का पूरा शहर बेवफा हो जाए मुझे फर्क नहीं पड़ता, कि हाँ माना कि तेरी खूबसूरती मशहूर है दुनिया जहां में, हाँ माना कि तेरी खूबसूरती मशहूर है दुनिया जहां में, और अब इस कविता से तेरी बेवफाई के चर्चे हो जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तेरी एक झलक पाने को तरस जाया करता था, एक वक्त था जब तेरी एक झलक पाने को तरस जाया करता था, तू जिस कोने से नजर आती है मैं बस वहीं ठहर जाया करता था, तू जिस कोने से नजर आती है मैं बस वहीं ठहर जाया करता था। अरे बिठा रखा है तुझे मुद्दतों से जो इन पलकों पे मैंने, अरे बिठा रखा था जो मुद्दतों से इन पलकों पे मैंने, उसूलों से तो गिर गई है अब नजरों से गिर जाए तो फर्क नहीं पड़ता। तुझसे प्यार करता, क्या बात है, बढ़ रहे हैं ना जख्म, बढ़ रहे हैं ना सारे धीरे धीरे, उसूलों से तो गिर गई है अब नजरों से गिर जाए तो फर्क नहीं पड़ता। अब ये जो पंक्तियां हैं ये मेरी पर्सनल चुनिंदा फेवरेट पंक्तियां हैं इस कविता से, कि बदसीरत हो गढ़ तो फजूल है ये खूबसूरती तुम्हारी, बदसीरत मतलब इल कैरेक्टर्ड। अंग्रेजी में कहावत है कि एन अगली पर्सनैलिटी ऑलवेज रियल्स अ प्रेटी फेस, इवन if you have a pretty face but you carry an ugly personality, you are ill charactered, then you are not going to look beautiful। तो उसी पे ये शेर है कि बदसीरत हो घर तो फजूल है ये खूबसूरती तुम्हारी, बदसीरत हो घर तो फजूल है ये खूबसूरती तुम्हारी, फिर भले खुदा तुम्हें हंसी चेहरे बख्श जाए तो फर्क नहीं पड़ता। तुझसे प्यार करता। एक वक्त था जब तुझे सहरो शाम बैठकर मनाया करता था। एक आशिक है जो किस तरह से बेवजह रूठने को मनाता है आप समझ रहे होंगे, कि एक वक्त था जब तुझे सहरो शाम बैठकर मनाया करता था, गुस्ताखियां तेरी हुआ करती थी और दरख्वास्तें मैं किया करता था। एक वक्त था जब तुझे सहरो शाम बैठकर मनाया करता था, गुस्ताखियां तेरी हुआ करती थी और दरख्वास्तें मैं किया करता था। तेरे उस बेवजह रूठने को मनाया है मैंने न जाने कितनी दफा, मेरे उस बेवजह रूठने को मनाया है मैंने न जाने कितनी दफा, कि अब भले पूरी की पूरी कायनात खफा हो जाए मुझे फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता था, कि अब ये पूरी की पूरी कायनात खफा हो जाए मुझे फर्क नहीं पड़ता। अब जो लोग टाइम पास करते हैं उनके लिए है, इश्क नहीं करते टाइम पास करते हैं उस पे है, कि अब ये पूरी की पूरी कायनात खफा हो जाए मुझे फर्क नहीं पड़ता। अरे जो मेरी न हो सकी वो उसकी क्या होगी, आज जो जिसके साथ है अरे जो मेरी न हो सकी वो उसकी क्या होगी। अब भले कुछ वक्त के लिए किसी गैर का दिल बहल जाए तो फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता था। आप इनको खड़े करके ही मानेंगे। बिल्कुल, स्टैंडिंग ओवेशन तो पूरी की पूरी एमबीएम से लूंगा। एक वक्त था जब तेरी महक पाने को तू जहां से गुजरती थी मैं वहां से गुजरता था। अब मैं सिर्फ नफरतें नहीं लिखता, मैं हर कविता में एक सूफी टच भी देता हूं, क्योंकि थोड़ा अध्यात्म से जुड़ाव है मेरा, तो एक फिलोसॉफिकल टच मैं उसको देके छोड़ता हूं। कि एक वक्त था जब तेरी महक पाने को तू जहां से गुजरती थी मैं वहां से गुजरता था, जो हवा तुझे छूती है वो मुझे छू जाएगी इस भरोसे से चलता था। ये आप शायद पकड़ नहीं पाए तो मैं आपको बता दूं कि जब एक लड़की एकदम आगे से निकलती तो एक महक जो आती है उसका, मुझे अभी भी आ रही है, मेरे तो बगल में है। एक वक्त था जब तेरी महक पाने को तू जहां से गुजरती है मैं वहां से गुजरता था, जो हवा तुझे छूती है वो मुझे छू जाएगी इस भरोसे से चलता था। लेकिन अब सुन ले कि अब तो सूफी हूं कि खुशबू है मेरी खुद की सांसों में। ऐसा कहते हैं कि जो सूफी व्यक्ति होता है उसने अपनी सांसों पे इतना ध्यान लगाया होता है कि इतना मेडिटेशन किया होता है कि उसकी सांसों में खुशबू होती है। कि अब तो सूफी हूं कि खुशबू है मेरी खुद की सांसों में। सुनिएगा एक बार फिर, कि अब तो सूफी हूं कि खुशबू है मेरी खुद की सांसों में, अब तो भले तू इस हवा में भी घुल जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। कि अब तो भले तू इस हवा में भी घुल जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। कि जब से मिट्टी होना पसंद आया है मुझको, कि मेरी एक कविता है मिट्टी होना पसंद आया, which reached 1 lakh views in a day। कि जब से मिट्टी होना पसंद आया है जय को, फिर भले महलों में आशिया हो जाए तो फर्क नहीं पड़ता। वक्त था जब तुझसे प्यार करता। खैर न अब तुझसे नफरत है न मोहब्बत है, कोई गिला शिकवा नहीं है। अब इसको वापस उसी जोन में ले जाते हैं।
खैर न अब तुझसे नफरत है, न मोहब्बत है, कोई गिला शिकवा नहीं है, न कुछ अनसुना है, न अनकहा है, बचा कोई सिलसिला नहीं है। क्या बात है। न कुछ अनसुना है, न अनकहा है, बचा कोई सिलसिला नहीं है। अरे महज इन कविताओं में जिक्र बचा है तेरा, अरे महज इन कविताओं में जिक्र बचा है तेरा। और सुन ले कि अब इतना ताल्लुक भी खत्म हो जाए तो फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता, लूट लिया। कि अब इन कविताओं में जिक्र बचा है तेरा, और अब ये ताल्लुक भी मिट जाए तो फर्क नहीं पड़ता। अब जो ट्रेडिशनल शायरी होती है उसमें जो आखिरी शेर होता है उसे मक्ता कहते हैं, लेकिन मैं जो कुछ अलग तरीके से लिखता हूं तो मैं अपने शेर को शो स्टॉपर शेर कहता हूं, कि जो आखिरी शेर है वो शो स्टॉपर शेर है। तो आप सुनिएगा कि अरे महज इन कविताओं में जिक्र बचा है तेरा, महज इन कविताओं में जिक्र बचा है तेरा, लेकिन सुन ले कि अब इतना ताल्लुक भी मिट जाए तो फर्क नहीं पड़ता। राबता न हो बेवफाओं से तो ही बेहतर है मेरे यार। सब सुन लेना कि राबता, राबता मतलब रिश्ता, कि राबता न हो बेवफाओं से तो ही बेहतर है मेरे यार। फिर रिश्ता भले काफिर दिलों से हो जाए तो फर्क नहीं पड़ता। एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता था। वाह, बहुत खूब। बहुत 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 शुक्रिया। ओझा साहब, आपने मेरा काम आसान करवा दिया, तालियां मांगनी नहीं पड़ रही है। मुझे याद है ख्वाहिश में मैंने तालियां बजाई थी, इनके लिए छाले पड़ गए। ये देखो।